أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما اللهم نبئني بحقيقة الأشياء إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام علیکم, میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل حکیم محمد طارق جاوید پر خوش آمدید کہتا ہوں. آج کا ٹاپک ہے علاج میں تشخیص کی اہمیت اور یقینی تشخیص کے ذرائع. اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کا نظام چلانے اور چلتا رکھنے کے لیے ہر چیز کے جوڑے بنا دیے. ہر چیز کی طرح صحت اور بیماری کا بھی جوڑا ہے. انسانی جسم روح اور بدن کا جوڑا ہے. روح کی صحت اور توانائی کے اصول بھی قدرت نے طے کر دیے ہیں اور بدن کی صحت اور تندرستی کے بھی اصول اور قوانین قدرت کی طرف سے متعین ہیں. جسم ہو یا روح, بیمار ہو یا صحت مند, کامیابی حاصل کرنے کا ایک ہی طریقہ کار طے ہے اور وہ ہے اعتدال اور توازن قائم کرنا. انسانی جسم مفرد اعضاء سے بنا ہوا نہیں بلکہ مرکب اعضاء سے تشکیل شدہ ہے. آپ کے اور میرے یعنی ہر کسی کے اعضاء بدن, خواہ آنکھیں ہوں یا کان, ناک ہو یا ٹانگیں, گلا ہو یا گردے, آنتیں ہوں یا ہاتھ, سب کے سب بنیادی ٹشوز کی مخصوص ترتیب اور مخصوص تناسب سے بنے ہوئے ہیں. کسی مقام پر کوئی نسیج یا ٹشو مقدار میں زیادہ ہے اور کسی اور مقام بدن میں کوئی دوسرا ٹشو مقدار اور افعال میں زیادہ ہے. انہی ٹشوز کے باہمی تعامل سے زندگی اور صحت کا نظام رواں دواں ہے. انسانی تاریخ میں پہلی مرتبہ حکیم دوست محمد ساور ملتانی مرحوم نے خدا انہیں غریق رحمت فرمائے اس قانون اور راز کو دنیا طب میں افشا کیا اور اس کے اصول اور ضابطے مقرر کیے. جو علم اور تجربہ کی ہر کسوٹی, خواہ وہ بصارت سے نظر آتی ہو یا بصیرت سے جانی جاتی ہو, پر پورا اترتے ہیں. سائنس, کمپیوٹر اور الیکٹرانکس کی ترقی کے ساتھ جو کچھ وقت کے ساتھ عام ہو گیا, جن چیزوں کو حاصل کرنا آسان ہو گیا, کیمسٹری کے ان سادہ ٹولز اور لیبارٹری اکوپمنٹ کے ذریعے قانون مفرد اعضاء کی تشخیص اور تجویز کو باوثوق ثبوت کے طور پر اپنی نگاہوں سے دیکھ کر اور اپنے علم اور دماغ سے پرکھ سکتے ہیں. ان کی ریڈنگز کے ذریعے مختلف اشیاء خوردنی اور ادویات کا ڈیٹا تیار کر سکتے ہیں, ان کی انالیسس کر سکتے ہیں. سب سے بڑھ کر الکلی ایسڈ اور سالٹ کی بنیاد پر الیکٹرانک پی ایچ میٹر کا استعمال کرتے ہوئے بڑی سے بڑی پیتھولوجیکل لیبارٹری کے جاری کردہ ٹیسٹوں سے زیادہ بااعتماد سادہ ٹیسٹ اور ان کے نتائج سے انسانیت اور مخلوق خدا کو مشکل فائدہ پہنچا سکتے ہیں. بہت سادہ سا سوال ہے کہ یہ سب کچھ جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کس طرح ممکن ہے؟ میری بات کو غور سے سنیں اور سمجھیں. ہر طریقہ علاج کی ایک سائنس ہوتی ہے اور ہر چیز کے کام کرنے, فائدہ پہنچانے یا نقصان پہنچانے کا بھی کوئی نہ کوئی طریقہ اور وجہ ہوتی ہے. ایلوپیتھک طریقہ علاج صرف تکلیف دہ علامات کو باہر یعنی اوپر سے دبانے تک محدود ہے. اس طریقہ علاج میں کسی بھی مسئلہ صحت کو بنیاد سے ختم کرنے کا تصور ہی نہیں ہے, اس لیے فوری ریلیف پر یقین رکھتی ہے. اس لیے اس طریقہ علاج کے تمام اقدامات فوری اور عارضی فائدہ حاصل کرنے کے گرد گھومتے ہیں. مثلاً دوران خون کو لیں, ایک دوران خون کبیر ہے اور دوسرا ہے دوران خون صغیر. دوران خون صغیر میں بلڈ سرکولیشن دل سے شروع ہو کر جگر اور دماغ سے ہوتی ہوئی تحال سے ہو کر واپس دل تک پہنچ جاتی ہے, اور دوران خون کبیر میں بلڈ سرکولیشن دل سے شروع ہو کر پورے بدن سے ہوتے ہوئے واپس دل تک آ جاتی ہے. ایک صحت مند انسان کے جسم میں جو اعضاء قدرت نے نصب کر رکھے ہیں اگر وہ اپنی جگہ اپنا کام درست سر انجام دے رہے ہوں تو ایسے شخص کو, خواہ وہ بچہ ہو یا بوڑھا, عورت ہو یا مرد, اور صحت کا کوئی مسئلہ دامنگیر نہیں ہو سکتا.
मसलन एक शख्स को शुगर है और इसके हम उम्र दूसरे शख्स को शुगर नहीं है, दोनों के जिस्मों में फर्क क्या है? पहले शख्स के बदन में शुगर को खून में नॉर्मल रखने वाले अज़ा अपना काम दुरुस्त तरीके से नहीं कर रहे, इसलिए इस मरीज को अपने दौरान खून में शुगर को कंट्रोल में रखने के लिए अदवियात का मसलसल इस्तेमाल और मिठास का इस्तेमाल बंद करना पड़ रहा है, जबकि दूसरे शख्स के बदन में शुगर को दौरान खून में दुरुस्त रखने वाले अज़ा चूँकि अपना काम ठीक कर रहे हैं, इसलिए इस शख्स को ना ही शुगर कंट्रोल करने के लिए किसी दवाई के इस्तेमाल की ज़रूरत है और ना ही इसे मिठास के इस्तेमाल करने पर कोई मसला या पाबंदी है। इसका नेचुरल बॉडी सिस्टम अपना काम बखूबी कर रहा है। दीगर तरीका है इलाज की कम इलमी और गलतफहमी है कि वो अजाए जिस्म को मुफरद समझते हैं, मसलन मैदा हो या दिल, वो इनमें पैदा होने वाली खराबी को पूरे वजू की खराबी समझते हुए ट्रीट करने की कोशिश करते हैं, जबकि हकीकत यह है कि तमाम अजाए बदन चार बुनियादी टिशू से मरकब हैं और एक वक्त में खराबी सिर्फ एक टिशू में आ सकती है। पूरे वजू में खराबी बहसीत मजमू पैदा नहीं होती। अगर इस मुतलका टिशू की खराबी को दूर कर दिया जाए तो मुकम्मल वजू खुद खुद दुरुस्त होकर अपना काम करने लगता है। वजू की साख्त में तमाम टिश्यूज आपस में गूंधे हुए होते हैं, जिसमें किसी खास मकाम पर टिश्यूज का अदम तोज़न और अदम एतराल अलामत तो पैदा कर सकता है, लेकिन उसका ये मतलब हरगज़ नहीं होता कि बाकी जिस्म में टिश्यूज का तोज़न कायम है। टिश्यूज का एतदाल और अदम तोज़न तो पूरे बदन में फैला हुआ होता है और अपने तनासब के लिहाज से हर हिस्से जिस्म में अलामत पैदा हो रही होती हैं। अगर एक टिशू तहरीक में है तो इससे अगला टिशू तस्कीन में होगा और उससे पिछला टिशू तहलील में होगा। ज़रूरी नहीं मरीज़ तहरीक वाले टिशू की अलामत और शिकायत बयान कर रहा हो, यह भी हो सकता है मरीज़ तहलील वाले टिशू की अलामत से परेशान हो और उनका तदारक चाहता हो। मेरी इस बात को मिसाल से समझें और मुझे यकीन है मैं जो बात करने लगा हूँ उसे सिर्फ इलम से दिलचस्पी और लगाव रखने वाले ही समझेंगे। तिब के बुनियादी असूलों के मुताबिक खुश्की सर्दी को खुश्की गर्मी ख़त्म करती है और खुश्की गर्मी को गर्मी खुश्की और गर्मी खुश्की को गर्मी तरी और गर्मी तरी को तरी गर्मी और तरी गर्मी को तरी सर्दी और इसी तरह तरी सर्दी को खुश्की सर्दी ख़त्म करती है। अब बात को समझें, जब गर्मी खुश्की को गर्मी तरी में बदलना हो तो जिस्म में तरी बढ़ाएंगे। अब जिस जिस्म में तरी बढ़ाई जाएगी उस जिस्म में उजलात भी हैं, गुदी नसेज भी और असाबी टिशू भी। तरी जब जिस्म में बढ़ेगी तो तीनों हयाती टिशूज का रिस्पॉन्स एक दूसरे से मुख्तलिफ होगा। आसानी से समझना चाहें तो यूं समझें, अगस्त सितंबर में बारिशें ज़्यादा होती हैं और अक्सर खेतों में पानी खड़ा हो जाता है। सितंबर अक्टूबर में तीन फसलें खेतों में मौजूद होती हैं, कमाद यानी गन्ना, कपास और मूंगी। आप अगर इन तीनों फसलों को समझते हैं तो आपको मालूम होगा इन तीनों फसलों की पानी की ज़रूरियात अलग-अलग हैं। अगर कपास के खेत में पानी खड़ा हो गया तो चूंकि कपास के पौधों को पानी की ज़रूरत इंतहाई कम होती है, इसलिए कपास के खेत से पानी की निकासी का बंदोबस्त करेंगे या कपास की फसल जड़ें गलने से ख़त्म हो जाएगी। दूसरी तरफ गन्ना की फसल को अपने खेत में वाफर पानी की ज़रूरत है बत्तर की ज़रूरत है, लेकिन कमाद की फसल अपनी जड़ों में खड़े पानी को बर्दाश्त नहीं कर सकती। फिर भी गन्ने की फसल की पानी बर्दाश्त करने की ताकत कपास की फसल से बहुत ज़्यादा है। अब बारी आई चावल यानी मूंजी की, तो मूंजी की तो ज़रूरत ही यह है कि इसके खेत में पानी खड़ा रहे। बिल्कुल इसी तरह इंसानी जिस्म में मौजूद तीनों टिश्यूज की तरी बर्दाश्त करने की अपनी अपनी हदूद हैं जो एक दूसरे से अक्सर मुख्तलिफ हैं। इंसानी जिस्म में आसाब को जितनी रुतूबत की ज़रूरत है इतनी रुतूबत में उजलात की चीखें निकल रही होती हैं, इसलिए जब भी जिस्म में किसी कैफियत को कम या ज़्यादा किया जाएगा तो
तो दुरुस्त तशखीस को मद्देनजर रखकर इत्तेदाल के साथ, ताकि एक टिशू की मदद करते करते दूसरे टिशू के लिए मसाइल ना खड़े कर दिए जाएं। पीएच की मदद से किसी भी चीज़ के बारे में जाना जा सकता है कि इस चीज़ में कैफियत की मकदार कितनी कितनी है और कौन सी कैफियत गालब और कौन सी कैफियत मगलूब है। नब्ज़ या करूरत से तशखीस अमराज में भी यही चीज़ें जानी जाती हैं। इनके लिए आला तशखीस मुआलज की उंगलियाँ और आँखें हैं, जबकि नतायज मुआलज का दबाव अगस्त करता है, जिसे किसी भी तरीक़ा से ग्राफ या कागज़ पर मुंतकिल नहीं किया जा सकता। सब क्यास एहसास लमस पर मुश्तमिल होता है। अब अगर आपको मौका मिल रहा है कि तिब कानून मुफरद अज़ा की साइंटिफिक और मुस्तनद तशखीस को बग़ैर किसी लंबे चौड़े अमल और महंगे ऑपरेटर्स के आसानी से तकरीबन मुफ्त घर बैठे ही सीख कर इनसे फ़ायद उठाने के अथेंटिक गुर और कुलिये सीख और समझ कर अपना जाती और तिब का वक़ार बुलंद करने में अमली तौर पर शरीक हुआ जाए और अपने हासिल करदा नतज की पड़ताल करने के तरीके भी सिखा दिए जाएँ। अगर आप भी कोई इस तरीका कार को सीखने और समझने में शामिल नहीं होता, तो फिर इस शख्स की नाहली और काम चोरी की आदत के साथ साथ बदकिस्मती की दलील है। इस काम को सीखने और समझने के लिए ज़रूरी नहीं कि आप बहुत आला तालीम याफ्ता हों। एक इलेक्ट्रॉनिक पीएच मीटर, 3 से 6 तक टेस्ट ट्यूब्स, सादा लिटमस पेपर्स और इनके अलावा इस तरीका तशखीस को सीखने के लिए लगन, एक टच मोबाइल और इंटरनेट तक रसाई की ज़रूरत होगी। मेरे क्लिनिक में बगरज़ इलाज आने वाले मरीजों की अक्सरियत दीगर तरीका हाया इलाज से लाइलाज डिक्लेयर किए गए मरीजों की होती है। दुरुस्त तशखीस और तजवीज़ इलाज और दुरुस्त परहेज पर अमल करने वाले मरीज अल्हम्दुलिल्लाह तंदुरुस्त हो जाते हैं, सवाए इन बदफरेज मरीजों के जो सेहत और ज़िंदगी पर जायका और चस्का को तरजीह दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करें, ताकि लोगों के लिए दुख और हेल्थ बजट ज़ीरो पर आ जाएं। हमें अपनी दुआओं में याद रखें और अपनी आराज से नवाजें कि इस काम के लिए लाइव सेशन किन दिनों में और किस वक्त से किस वक्त तक जारी रखने की ज़रूरत ज़्यादा बेहतर होगी। अपनी दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।